बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों बहनों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज एक बेहतरीन टोटका आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा, आप इसको इस्तेमाल करेंगे। वो हजरात जो इकट्ठे एक जगह रहते हैं और उनमें अक्सर लोग जो खराटे मारते हैं और रात को वो तो मज़े से सोते हैं और दूसरों को सोने नहीं देते। कुछ लोग तो सो जाते हैं और कुछ जो है ना उनके खराटों की वजह से उनकी नींद डिस्टर्ब रहती है। तो इंशाल्लाह दुआ देंगे कि एक बेहतरीन टोटका है, आप इसको इस्तेमाल करें। इसमें जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी या जो चीज़ इस्तेमाल होगी वो इतनी कास्टली नहीं है, आसानी से अवेलेबल है, कोई ऐसा मसला नहीं है। करना ये है कि आपने रात को जब सोने के लिए बिस्तर पर जाते हैं तो उस वक्त जिस शख्स को खराटों की बीमारी है तो उसको चाहिए कि वो सोने से पहले ना कि एक सिमत पर एक साइड पर सरसों के तेल के 3 से 4 कतरे डाल ले, खुद डाल दे या किसी से डलवा दे और इसी तरह दूसरी साइड पर डाल दे। कुछ दिन के इस्तेमाल से ये खराटों से आपको निजात मिल जाएगी। जो बड़े बड़े ऊंची ऊंची आवाज़ें निकलती हैं उनसे निजात मिल जाएगी। तो मैं ये कहता हूँ आप तजर्बा इससे कर लें, ठीक है ना। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो खराटों से जान छूट जाएगी और पुरसुकून नींद आपके घर वाले या जो शेयरिंग में इकट्ठे रहते हैं, कमरों में इकट्ठे रहते हैं बाहर मुलाजमत के सिलसिले में, तो पुरसुकून नींद जो है ना, जैसे फ़ॉरेन में, दुबई, सऊदी अरब में जो लोग इकट्ठे शेयरिंग करके एक कमरे में होते हैं तो वो दिन भर काम करते हैं और रात को उनकी नींदें जो है ना वो पुरसुकून नहीं होती। तजर्बा कर लें, अल्लाह ने चाहा तो इस बीमारी से निजात मिल जाएगी और आप पुरसुकून नींद सोएंगे, दुआ देंगे। ये मेरा चैनल है फ्री टोटका ट्रायर के नाम से, इसको सब्सक्राइब करें। अगर किसी को फ़ायदा हो तो आगे शेयर कर दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।